सो गाइस ये देखो हमारा ये है लप्चू। लप्चू ही होगा शायद, आई होप। मुझे लगभग तो नहीं मालूम, मुझे लग रहा है लप्चू ही होगा। तो अभी हम लप्चू रोड में है, तो अभी हम जा रहे हैं अभी 6 मील। सो अब लोग देखो इधर का रास्ता का हालत क्या है गाइस, बहुत ही छोटा रास्ता है। ओहो ओहो, और इधर देखो इधर क्या है रास्ता। ओ भाई साहब, इधर बहुत ही अप है गाइस रास्ता तो सच में। बाइक बहुत हीट हो रहा है गाइस। तो क्या कहूँ मैं गाइस इस रास्ते के बारे में। ओ भाई आगे देखो गाड़ी हमारा, गाड़ी को भी बहुत प्रेशर हो रहा है गाइस। इधर बहुत अप है ना गाइस रास्ता, तो गाड़ी भी बहुत ही क्या है गाइस प्रेशर। वही भाई साहब, हाँ अभी हम ओवरटेक करने ही वाले थे तो क्या हो गया गाइस, आगे से गाड़ी आ गया। तो ओवरटेक कर लिया भाई। और आप लोग अब इधर का एग्जॉस्ट नोट सुने गाइस, पल्सर NS200 का। तो आप लोग एग्जॉस्ट नोट सुनो ठीक है गाइस। अब कैसा आता है गाइस NS200 का रॉ साउंड, पहुंच गया। तो गाइस ये सुनो गाइस NS200 का साउंड, एक अलग ही मजा आ रहा है गाइस सबसे। हम लोग सुनो गाइस साउंड। ओ भाई इसीलिए तो हमें NS200 इतना पसंद है गाइस। साउंड है ना गाइस इतना अच्छा आता है ना गाइस, क्या कहूँ। ओ भाई साहब इतना खतरनाक साउंड गाइस, मैंने सोचा नहीं था ऐसा साउंड होगा NS200 का। तो गाइस आगे भी एक बाइक है गाइस, ये शायद टूर कर रहा होगा, आई होप, मुझे लग रहा है। तो इसको भी बाइक बोलते हैं। तो निकल इधर से। इधर क्या है, इधर कौन सा जगह है गाइस, इधर का प्लेस का नाम तो मुझे पता नहीं, फिर भी बहुत ही अच्छा रोड है गाइस इधर ना। तो हो इधर तो बहुत ठंड भी है गाइस, हमें ठंड लगना शुरू हो गया। इधर देखो इधर एक क्या है गाइस, एक पाइन का जंगल है गाइस। तो क्या बोलता है गाइस इंग्लिश में, पाइन ना, पाइन ट्री का एक जंगल है इधर। तो इधर का छोटा सा एक ट्रॉनिंग, इधर ना बहुत ही गाड़ी है गाइस। ये सब ना टूरिस्ट लोग का है गाइस, इधर घूमने ना टूरिस्ट लोग बहुत आता है ना गाइस दार्जिलिंग में, तो इसीलिए इधर बहुत ही गाड़ी है आज तो। अभी हम इधर आ गए लामा हट्टा पर, आप लोग देख सकते हैं आगे लामा हट्टा का गेट। तो इधर भी बहुत ही अच्छा है गाइस। ओए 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 क्या है गाइस, ये हम लामा हट्टा में अभी तो आ गए, और इधर से भी जाना पड़ेगा 10-11 किलोमीटर तक। 6 मील पुगना है ना गाइस अभी हमें, 6 मील जाना है ना, तो इसीलिए ये लामा हट्टा भी गाइस बहुत अच्छा प्लेस हो है, और आप लोग आ सकते हो इधर विजिट करने के लिए। तो भाई ये दार्जिलिंग में पड़ता है। तो इधर एक छोटा सा बाजार भी है गाइस, आप लोग देखो आगे, और देखो देखो इधर बाजार है, इधर बहुत टूरिस्ट लोग है गाइस। तो भाई धीरे से इधर देखो गाइस, टूरिस्ट लोग कितना सारा आता है गाइस इधर, टूरिस्ट ना सब ये घूमने के लिए आए हैं गाइस। इधर ना एक बहुत ही अच्छा एक पार्क है ना, तो यहीं जाते हैं गाइस टूरिस्ट लोग, और इधर का व्यू का एंजॉय करते हैं गाइस। और इधर बहुत ठंड भी है ना गाइस, तो इसीलिए हमें तो गाइस फाइनली ओवरटेक कर दिया मैंने। इधर देखो गाइस व्यू इधर का भी बहुत अच्छा है। तो गाइस अभी ना हम